नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर रावत चौधरी आप सभी का मेरे YouTube चैनल यश होम्योपैथिक सेंटर जोधपुर में हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज हम बात करेंगे कफ यानी कि खांसी। दोस्तों, सर्दियां आ गई है और सर्दी में दो प्रॉब्लम जो सबसे ज़्यादा हर घर में सामना करना पड़ती है वो है सबसे पहली भी कॉमन कोल्ड यानी जुकाम होना, और जुकाम के बाद के अंदर जो नेक्स्ट फेज आता है दोस्तों वो है कफ या खांसी का बनना। दोस्तों, कॉमन कोल्ड क्या होता है और इसका क्या बेस्ट पॉसिबल होम्योपैथिक ट्रीटमेंट है जिससे कि आपको जुकाम से खांसी बने ही नहीं, उसके लिए आप मेरा कॉमन कोल्ड वाला वीडियो जरूर देखें, जिससे आपको जैसे ही जुकाम और जल्दी से जल्दी ठीक हो जाए और आपको खांसी का सामना करना नहीं पड़े। लेकिन दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे कि अगर हमें जुकाम के बाद खांसी हो जाती है पर्टिकुलरली, तो कौन सी बेस्ट पॉसिबल होम्योपैथिक ट्रीटमेंट है जिससे हम फटाफट उससे हम बाहर निकल सकें और ठीक हो सके। दोस्तों, यहां मैं आपको बताना चाहूं कि हम सब जानते हैं कि खांसी क्या होती है। इसको बहुत ज्यादा साइंस में हमें बात करने की जरूरत में नहीं समझता, बेसिकली फिर भी अब सब समझते हैं कि हमारी बॉडी में जब कोई भी तरह का फॉरेन पार्टिकल होता है या कोई तरह का कफ या म्यूकस या बलगम हम कहेंगे, जब वो शरीर में डिपॉजिट होता है, जमा होने लग जाता है, तो शरीर उसको अपने शरीर से मतलब बॉडी बाहर निकालना चाहती है। एक नेचुरल प्रोसेस है, तो उसी को जो है वो कफिंग जो होती है या कफ है, वो कफ का नाम बोलते हैं। दोस्तों, यहाँ हम ध्यान रखें कि लेकिन खांसी जो है ये कॉमन कोल्ड यानी जुकाम के कारण भी हो सकती है और कई बार ये थोड़ा सा कुछ दूसरी पैथोलॉजिकल या बीमारियों के कारण भी हो सकती है। तो इस चीज को जरूर ध्यान रखना चाहिए। रूटीन में हम बात करें तो सबसे कॉमन जुकाम जो होता है कॉमन कोल्ड या जो जुकाम लगता है उसके कारण खांसी होती है। उसी तरह से फेरेंजाइटिस, लेरिंजाइटिस, ब्रोंकाइटिस, और सबसे थोड़ा ध्यान देने वाली बात है वो है दोस्तों ट्यूबरक्लोसिस या टीबी। यानी अगर ट्यूबरक्लोसिस हो जाए या टीबी हो जाए तो उसके कारण भी खांसी आ सकती है। तो पर्टिकुलरली कुछ कंडीशंस मैं आपको बताता हूं, अगर खांसी के साथ वो पैरामीटर्स होते हैं तो आपको इमीडिएटली फिजिशियन को कंसल्ट करना चाहिए। जैसे आपको अगर खांसी 15 दिन से ज़्यादा दिन से चल रही है तो एक अलार्मिंग सिचुएशन है। यानी कभी भी अगर आपको खांसी है और लगातार 15 दिन हो गया, उससे भी पुरानी हो गई है, तो आपको सेल्फ मेडिकेशन वगैरह बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए और आपको जाके फिजिशियन से मिलना चाहिए। दोस्तों, उसी के साथ अगर आपको कफ के साथ बहुत ज़्यादा चेस्ट में पेन रहता है, आपको बहुत ज़्यादा आप देख रहे हैं कि अगर फीवर आने लग गया है, सांस लेने में बहुत ज़्यादा तकलीफ हो रही है, या आपकी चेस्ट से कई तरह की एबनॉर्मल साउंड्स आ रही है, तो ये भी एक अलार्मिंग सिचुएशन है जिस पे हमें ध्यान देना चाहिए। दोस्तों, उसी के साथ अगर आपने देखा है कि आपको खांसी भी काफी टाइम से आ रही है, आपका शरीर का वेट तेजी से गिर रहा है और ओवरऑल बॉडी में तेजी से वीकनेस आ रही है, तो हमें सावधान रहना चाहिए। उसी तरह से अगर आपको खांसी के साथ दोस्तों अगर ब्लड आ रहा है, अगर आप खांस रहे हैं, जो बलगम आ रहा है, आपका स्पुटम है, उसमें आपने ऑब्जर्व किया कि ब्लड आ रहा है, तो ये भी एक अलार्मिंग सिचुएशन है, तो आपको इमीडिएटली फिजिशियन से मिलना चाहिए। तो दोस्तों, ये कुछ कंडीशंस थी, सिचुएशंस। अगर ऐसा कुछ भी सिम्टम है तो आपको फिजिशियन से जरूर मिल लेना चाहिए, क्योंकि वो ट्यूबरक्लोसिस हो सकता है। दोस्तों, हम वापस आते हैं कि अगर हमें कॉमन कोल्ड या सिर्फ जुकाम हुआ है और उसके बाद हमें खांसी बनने लगी है, तो क्या उसका बेस्ट पॉसिबल होम्योपैथिक ट्रीटमेंट है। दोस्तों, उसमें मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि हमेशा बेस्ट रहता है कि हम नजदीक में जाके होम्योपैथिक डॉक्टर से कंसल्ट करें और प्रॉपरली ट्रीटमेंट लें। लेकिन मैं आपके साथ कुछ वो मेडिसिन शेयर करता हूं जो रूटीन के अंदर बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स देती है। दोस्तों, सबसे पहली बात कि आपको जैसे ही जुकाम हो, आप मेरा कॉमन कोल्ड का वीडियो देखें और उसमें दी हुई मेडिसिन लीजिए आप, जिससे कि आपका जुकाम जो है वहीं ठीक हो जाएगा और आपको खांसी वाला जो स्टेज है जुकाम के बाद आने वाला, वो स्टेज आएगा ही नहीं। लेकिन अब अगर खांसी आ गई है तो उसका ट्रीटमेंट कैसे किया जाए। दोस्तों, मैं आपको कहना चाहूंगा कि जब भी खांसी हो तो सबसे पहली मेडिसिन जिससे हमें ट्रीटमेंट शुरू करना चाहिए वो है बेसिलिनम 200। दोस्तों, बेसिलिनम 200 को हमें वीक में 2 टाइम्स लेना चाहिए। मान लीजिए इसकी एक डोज हमने संडे को यानी रविवार को ली, तो डायरेक्टली आप टंग पे, जीभ पे ले सकते हैं। 4 बूंद, बड़े हैं तो 4 बूंद जीभ पे ले लें, छोटे बच्चों को आप 2 बूंद पानी में डिजोल्व करके भी दे सकते हैं। और सबसे अच्छी बात जो मैं प्रीफर करता हूं, आप ग्लोब्यूल्स या दाने में दीजिए, और इसको वीक में 2 टाइम लेना है बेसिलिनम को। एक डोज आपने संडे को ले ली दिन में एक बार, वापस वेडनेसडे को एक डोज दिन में एक बार ले ली। दोस्तों, उसके बाद जैसे ही आपको लगे कि जुकाम के बाद मेरी खांसी बनने वाली है, आपको थोड़ा सा शुरुआत हो, तो 2 मेडिसिन आती है। अगर उन दोनों मेडिसिन को आप ले लेते हैं तो आपकी खांसी आगे नहीं बढ़ेगी और वहीं ठीक हो जाएगी। पहली मेडिसिन है अमोनिया कार्ब 200। हमें अमोनिया कार्ब को 200 पोटेंसी में दिन में 3 बार लेना चाहिए और आप देखेंगे कि जो जुकाम के बाद होने वाली खांसी आपकी बिल्कुल ठीक हो जाती है। दोस्तों, उसी के साथ में अगर आपको लगे कि मुझे सूखी खांसी आ रही है, गले में कंजेशन सा हो रहा है, तो आपको खांसी के लिए एक मेडिसिन है ब्रायोनिया 200। उसको भी आप जो है दिन में 3 बार 4-4 ड्रॉप डायरेक्ट टंग पे ले सकते हैं। तो दोस्तों, जो जुकाम के बाद आपकी खांसी बनने वाली होती है वो खांसी वहीं ठीक हो जाती है और आगे खांसी नहीं बढ़ेगी और आप 1-2 दिन में बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। दोस्तों, अब हम बात करते हैं इसके नेक्स्ट स्टेज की, यानी अब मुझे
खांसी आ चुकी है और अच्छी खासी मुझे खांसी शुरू होगी। तो सबसे पहली बात, अगर आपको सूखी खांसी आ रही है, यानी वो खांसी जिसमें आपको बलगम नहीं आ रहा है, आपको स्पुटम नहीं आ रहा है और आपको सूखी खांसी आ रही है, तो दोस्तों हम बात करते हैं सूखी खांसी में कौन कौन सी अच्छी मेडिसिन है। दोस्तों मैंने देखा है सूखी खांसी के अंदर जो मेडिसिन है वो है रूमैक्स 30। रूमैक्स 30 को आपको दिन में 3 बार लेना चाहिए। ये ड्राई कफ या सूखी खांसी की एक बहुत अच्छी मेडिसिन है। उसी तरह से नेक्स्ट मेडिसिन है दोस्तों स्पोंजिया 30। स्पोंजिया 30 को भी आपको दिन में 3 बार लेना चाहिए। नेक्स्ट मेडिसिन है स्टिक्टा 30। स्टिक्टा 30 को भी आपको दिन में 3 बार लेना चाहिए। दोस्तों उसके बाद हमारी मेडिसिन है बेलाडोना 30। तो बेलाडोना 30 को भी आपको दिन में 3 बार लेना चाहिए। दोस्तों मैंने आपको 4 मेडिसिन शेयर की सूखी खांसी के लिए। पहली है रूमैक्स, सेकंड स्पोंजिया, थर्ड स्टिक्टा और फोर्थ बेलाडोना 30। इन सभी को 30 पोटेंसी में दिन में 3 बार लेना चाहिए। आप इनको डायरेक्ट टंग पे भी ले सकते हैं, बड़ों के लिए 4 बूंद और छोटों के लिए 2 बूंद, या फिर आप ग्लोब्यूल में मिक्स करके भी ले सकते हैं। दोस्तों एक और कंडीशन, अगर आपने पर्टिकुलरली ऑब्जर्व किया हो कि मेरी खांसी है, लेकिन पर्टिकुलरली जब आप रात में जैसे ही सोते हो और उसके बाद अगर आपकी खांसी बढ़ जाती है, अगर आपका ये सिम्टम हो, तो उसके अंदर आपको हायोसाइमस 30 जरूर लेना चाहिए। उसके अंदर आपको हायोसाइमस 30 को दिन में 3 बार लेना चाहिए। लेकिन इसका पर्टिकुलर सिम्टम है कि जब आप नाइट में सो जाते हो या दिन में भी आप सोते हो, तो जैसे ही सोते ही अगर आपकी खांसी बढ़ती है तो आपको हायोसाइमस 30 को दिन में 3 बार लेना है, वरना इसको नहीं लेना है और बाकी मेडिसिन लेनी है। दोस्तों अब हम बात करते हैं कि अगर आपका जो कफ है, यानी आपको जो खांसी आ रही है, उसमें अगर बलगम आ रहा हो, स्पुटम आ रहा हो, तो आपकी जो वेट कफ है उसके अंदर कौन सी मेडिसिन है। दोस्तों उसके अंदर हमारी सबसे पहली मेडिसिन है इपिकेक 30। हमें इपिकेक 30 को दिन में 3 बार लेना चाहिए। नेक्स्ट मेडिसिन दोस्तों जिसमें बहुत अच्छे रिजल्ट देती है वो एंटियम टार्ट। एंटियम टार्ट 30 को भी दिन में 3 बार लिया जाना चाहिए। दोस्तों नेक्स्ट मेडिसिन है कालीबाई 30। कालीबाई या कालीबाइक्रोम, इसको भी आप 30 पोटेंसी में दिन में 3 बार लेना चाहिए। और नेक्स्ट मेडिसिन है हमारी कोकस कैक्टाई 30। दोस्तों इन चारों मेडिसिन को मैं नाम रिपीट करूं तो इपिकेक 30, एंटियम टार्ट 30, कालीबाइक्रोम 30 एंड कोकस कैक्टाई 30। इन चारों मेडिसिन को आपको 30 पोटेंसी में दिन में 3 बार लेना चाहिए। दोस्तों प्रोसीजर वही रहेगा, डायरेक्ट आप टंग पे ले सकते हैं या आप पानी में मिक्स करके ले सकते हैं या ग्लोब्यूल्स में मिक्स करके भी ले सकते हैं। दोस्तों होम्योपैथिक मेडिसिन जो है खांसी के लिए बहुत अच्छी है, और अगर आप ये मेडिसिन लेते हैं साथ में बेसिलिनम 200 जैसा मैंने आपको बताया, तो आपको कोई एंटीबायोटिक की लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी और 1-2 दिन के अंदर आपकी खांसी बिल्कुल ठीक हो जाएगी। इसी के साथ में एक आपको जरूर सजेशन दूंगा कि अगर आपको खांसी है तो आपको थोड़ा ध्यान रखना चाहिए कि आपको ठंडी चीज़ें नहीं खानी चाहिए, चिकनी चीज़ें नहीं खानी चाहिए। इसी तरह से आपको फ्रूट्स वगैरह भी कम खाने चाहिए। आप गर्म चीज़ें कुछ भी खा सकते हैं, सूप ले सकते हैं या किचन में फ्रेश बना हुआ कुछ भी खाना खा सकते हैं, लेकिन कोई भी रेफ्रिजरेटेड फूड आइटम्स वगैरह नहीं खाएं। इस चीज़ का आप ध्यान रखते हैं तो आपकी खांसी और जल्दी ठीक हो जाएगी। दोस्तों उम्मीद करता हूं आज जो मैंने आपको कफ पे या खांसी पे जानकारी दी है ये आपको पसंद आएगी और लाभकारी साबित होगी। इसी तरह से मुझसे जुड़े रहने के लिए मेरे यूट्यूब चैनल यश होम्योपैथिक सेंटर जोधपुर को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाएं, जिससे मैं जैसे ही कोई वीडियो डालूं आपको नोटिफिकेशन मिल सके। थैंक यू।